सुबह सुबह का समय था। जंगल में चारों तरफ रंग और खुशबू फैली हुई है। मोर नाच रहे हैं, तोते गुलाल उड़ा रहे हैं और सभी जानवर होली मनाने की तैयारियों में लगे हुए हैं। रानो चिड़िया हंसते हुए कहती है, अरे वाह, इस बार की होली तो बहुत ज्यादा मजेदार होगी। कुकू, गुलाल और रंग तैयार कर लिए है ना आपने बेटा? हाँ माँ, मैंने तो इस बार फूलों के रंग भी बनाए हैं। गुड़िया, तुम्हें किस रंग से खेलना अच्छा लगता है? कुकू भैया, मुझे तो गुलाबी रंग बहुत ज्यादा पसंद है। ऐसे ही जंगल के सभी जंगलवासी होली खेलने की तैयारियां कर रहे होते हैं। तभी कालू कौवा वहाँ पर आ जाता है और अपने मन ही मन में सोचने लगता है, हर साल ये चिड़िया और पक्षी कितनी खुशी खुशी होली मनाते हैं। इस बार मैं इनकी होली खराब कर दूंगा। और फिर कालू कौवा वहाँ से उड़ जाता है और सीधे छोटी नदी की ओर जाता है। वहाँ पर जाकर वह छोटी नदी में कुछ कीचड़ मिलाने लगता है। ये पक्षी रंग भर कर लाएंगे तो सारा रंग काला हो जाएगा, मजा आएगा। जंगल के सभी पक्षी खुश होकर रंग खेलने आएंगे और जब देखेंगे कि पानी की जगह कीचड़ है तो उनका चेहरा देखने लायक होगा। रानो चिड़िया, कुकू चिड़ा और उसकी बेटी गुड़िया सबके सब परेशान हो जाएंगे। जंगल के सभी पक्षी होली खेलने की जगह आपस में ही लड़ने लगेंगे और उनका सारा का सारा त्योहार बेकार हो जाएगा। फिर कितना मजा आएगा। और फिर ऐसे ही होली का दिन भी आ जाता है। जंगल के सभी जंगलवासी एक साथ इकट्ठा हुए हैं। जब रानो चिड़िया और कुकू चिड़ा रंग भरने के लिए तालाब से पानी लेते हैं तो वे देखकर चौंक जाते हैं। अरे ये क्या, सारा पानी काला कैसे हो गया? अरे नहीं, अब तो कोई भी अच्छे रंग से होली नहीं खेल पाएगा। ऐसे ही जंगल के सभी पक्षी परेशान हो जाते हैं। तभी तोता उड़ता हुआ वहाँ पर आता है। मैंने देखा था, ये सारा काम कालू कौवे का है। उसने ही तालाब में कीचड़ डाला है। और फिर जंगल के सभी पक्षी गुस्से में आ जाते हैं। तभी रानो चिड़िया को एक उपाय सूझता है। रानो चिड़िया अपने दोस्तों से कहती है, दोस्तों डरो मत, हम फूलों से रंग बना सकते हैं। टेसू के फूल से केसरी रंग और गुलाब से गुलाबी और पालक के पत्तों से हम हरा रंग बना सकते हैं। और फिर ऐसे ही जंगल के सभी पक्षी मिलकर रंग तैयार करने लगते हैं। थोड़ी ही देर में जंगल फिर से खूबसूरत रंगों से भर जाता है। कालू कौवा ये सब देखकर हैरान हो जाता है। हे भगवान, मेरी तो सारी की सारी चालाकी बेकार हो गई। मैंने तो सोचा था कि सारा रंग खराब कर दूंगा और ये जंगल वाले होली भी नहीं मना पाएंगे। लेकिन ये पक्षी कितने चतुर हैं। देखो तो जरा, फूलों से ही रंग बना लिए। अरे ये तो पहले से भी ज्यादा सुंदर लग रहे हैं। ये चिड़िया और उसके दोस्त हर बार मेरी योजना पर पानी फेर देते हैं। अब मैं क्या करूँ? तभी गुड़िया उड़ती हुई आती है और कालू कौवे के ऊपर रंग डाल देती है। अरे कालू चाचा, अब तो आप भी होली के रंग में रंग गए हैं। तभी जंगल के सभी पक्षी हंसने लगते हैं। कालू कौवे को भी अपनी गलती का एहसास हो जाता है। और फिर जंगल के सभी पक्षी मिलकर ढोल बजाते हैं, नाचते हैं और गुलाल उड़ाते हैं। तभी कुकू चिड़ा कालू कौवे से कहता है, देखा कालू, बुराई कभी नहीं जीत सकती। सच्चे रंग तो खुशियों और दोस्ती के होते हैं। तभी कालू कौवा शर्मिंदा हो जाता है और सभी से माफी मांगता है। मुझे माफ कर दो दोस्तों, अब से मैं भी जंगल में ईमानदारी से रहूंगा और होली के असली रंगों का मजा लूंगा। तभी रानो चिड़िया मुस्कुराती है और सब मिलकर एक दूसरे के ऊपर गुलाल डालते हैं। पूरा जंगल होली के रंग में रंग जाता है। ऐसे ही होली का त्योहार बीत जाता है, लेकिन जंगल में उसकी खुशबू अभी भी थी। जंगल के सभी जानवर और पक्षी अपने अपने घरों को साफ कर रहे थे और बीते हुए त्योहार को याद कर रहे थे। मम्मा, इस बार की होली कितनी ज्यादा मजेदार थी। कालू चाचा को रंग डालने में सबसे ज्यादा मजा आया। हाँ, और सबसे अच्छी बात ये रही कि हमने फूलों के प्रकृति रंगों से रंग खेला। अब हर साल हम इसी तरह खेलेंगे। कालू कौवा पास में ही बैठा हुआ था। वह ये सारी बातें सुन रहा था। वह तो सोच में पड़ जाता है। मैंने तो होली बिगाड़ने की कोशिश की थी, लेकिन सबने मिलकर मेरी चालाकी को हरा दिया। क्या मैं सच में इतना बुरा हूँ? कालू कौवा रानो चिड़िया के पास जाता है। रानो बहन, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। अब मैं भी जंगल के लिए कुछ करना चाहता हूँ। मुझे बताओ, मैं कैसे मदद कर सकता हूँ? तभी रानो चिड़िया मुस्कुराने लगती है और कहती है, कालू भैया, अगर आप सच में बदलना चाहते हो तो हमें अगली होली के लिए पहले से फूलों को तैयार करना होगा ताकि हम रंग बना सकें। हम जंगल में रंग बिरंगे फूल उगा सकते हैं। आप हमें उन फूलों के बीज लाने में मदद कर सकते हो। तभी कालू कौवे में जोश आ जाता है और वह जंगल के अलग अलग हिस्सों से बीज इकट्ठे करने लगता है। अरे वाह कालू चाचा, आप तो रंगों के रक्षक बन गए हैं।
और फिर सभी हंसने लगते हैं। जंगल के सभी पक्षी मिलकर फूलों के बगीचे बना रहे थे। मोर, बुलबुल और सभी पक्षी सब मिलकर पौधे लगा रहे थे। कालू कौवा भी मेहनत से काम कर रहा था। अगली बार जब होली आएगी तो हमारे जंगल में सबसे ज्यादा खूबसूरत प्राकृतिक रंग होंगे। कालू, जब दिल साफ होता है तो हर त्योहार रंगीन बन जाता है और फिर जंगल के सभी पक्षी खुशी से तालियां बजाने लगते हैं। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि गलतियां तो हर किसी से होती हैं, लेकिन सच्चा इंसान या पक्षी वही होता है जो अपनी गलती को सुधार कर अच्छाइयों की राह पर चले। त्योहारों की असली खुशी तभी होती है जब हम सब एक साथ मिलजुल कर खुशियाँ मनाते हैं। आप सभी का धन्यवाद।